सब्सक्राइब कीजिए केएसआर फ्रेंड्स को, बेल आइकन को दबाइए जिससे हमारी आने वाली नई एजुकेशनल, टेक्निकल और इंटरेस्टिंग वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, आपका केएसआर फ्रेंड्स ग्रुप में फिर एक और बार बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं Xiaomi के Poco F1 के बारे में और इसकी लॉन्चिंग डेट के बारे में, इसके अंदर स्पेसिफिकेशन क्या क्या होने वाले हैं, उसका प्राइस क्या होगा इंडिया के अंदर। चलिए आइए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके लॉन्चिंग डेट के बारे में। तो Xiaomi ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ये अभी ट्वीट करके बताया है कि इसकी जो लॉन्चिंग डेट इंडिया में होने वाली है 22 अगस्त होने वाली है। उसके बाद में इसके स्पेसिफिकेशंस और अदर डिटेल्स के बारे में भी Xiaomi ने बता दिया है। उसके बाद में इसके अंदर ये 2 वेरिएंट्स के अंदर इंडिया में लॉन्च होने वाला है 64 GB और 128 GB के अंदर। तो मेन इसके अंदर दोस्तों ये होने वाला है कि इस दोनों वेरिएंट्स के अंदर आपको मिल जाएगी 6 GB की रैम। उसके बाद में अब बात कर लेते हैं इसकी स्क्रीन के बारे में। दोनों फ़ोनों के अंदर ये जो मेन जो स्पेसिफिकेशंस है वो दोनों में सेम होने वाली है। प्लस इसके अंदर 64 GB इंटरनल हो जाएगा, उसके अंदर एक 128 GB इंटरनल स्टोरेज हो जाएगी। चलिए दोस्तों इसके स्क्रीन से शुरू कर लेते हैं। इसकी स्क्रीन का साइज़ होने वाला है 6.18 इंच का। उसके बाद में इसके जो डिस्प्ले है वो फुल HD प्लस डिस्प्ले होने वाली है। उसका रिजोल्यूशन 1080x2160 होने वाला है। और जब आपको 6.18 इंच की स्क्रीन मिल जाए तो उसके अंदर डेफिनेटली आपको नोच सिस्टम मिलेगा। उसके बाद में इसकी जो इस डिस्प्ले के बारे में अभी नॉर्मल फ़ोन्स के अंदर जितना भी चल रहा है, इसके बैक के बारे में बात कर लेते हैं। इसके बैक जो है एकदम नॉर्मल फ़ोनों की तरह जो सभी फ़ोनों के अंदर मिल रहा है वही फ़ोन मिलने वाला है। इसके अंदर कुछ अलग से नहीं मिला है आपको। उसके बाद में ये 3 चीज़ें एक साथ मिलने वाली है आपको। सेंसर, मेन कैमरा और जो रियर कैमरे के साथ में एक छोटा कम मेगापिक्सल्स का कैमरा होता है वो मिलने वाला है आपको। तो कैमरे के बारे में हम रुक कर बात करते हैं। उससे पहले हम बात कर लेते हैं बैटरी बैकअप के बारे में। बैटरी बैकअप आपको मिल जाता है 4000 mAh की बैटरी मिल जाती है, जो एक तरीके से लंबे चलने वाली है। उसके बाद में फास्ट चार्जिंग स्लॉट में मिल जाता है। उसके बाद में लिक्विड कूलिंग सिस्टम भी है इसके अंदर, जो कि बैटरी बैकअप एक तरीके से अच्छा है। इसका जो कैमरे के बारे में बात की जाए तो इसका फ्रंट फेसिंग कैमरा 20 मेगापिक्सल मिल जाता है और रियर कैमरा आपको मिल जाता है 12 मेगापिक्सल और 5 मेगापिक्सल और 2 अपर्चर के साथ में 20 मेगापिक्सल मिलता है आपको। 2 अपर्चर के साथ में ही 12 मेगापिक्सल मिलता है। उसके बाद में इसके अंदर ऑडियो जैक की बात की जाए तो 3.5 mm ऑडियो जैक मिल जाता है आपको और चार्जिंग के लिए आपको Type-C स्लॉट मिल जाता है। अगर दोस्तों इसके प्रोसेसर के बारे में बात की जाए तो इसके अंदर एंड्रॉइड 8.1 का ओरियो मिल जाते हैं आपको। उसके बाद में अगर इसके स्नैपड्रैगन के बारे में बात की जाए तो 845 ओरियो मिल जाता है। उसके बाद में अगर इसके GPU के बारे में बात की जो Adreno 630 मिल जाता है। और साथ ही दोस्तों आपको IR का फ्रंट फेसिंग सेंसर मिल जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और अगर पसंद आई हो तो डिसलाइक करें और कमेंट सेक्शन में और ज़रूर बताएं कि हम और अच्छा क्या कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।